Hello everyone, welcome back to the Coding Destination. So my name is Chirag Vaishnav and in this video we are continuing the graph series that we started on this particular channel. And after solving the traversals part, okay, so in the graph series first I started with depth first search, then I initiated with the breadth first search, and now as we have completed the traversals, now we are going to learn the application of the traversals that we learned, right? So if you haven't watched the previous videos, I will request you to watch them out. And the question that today we are going to solve is number of islands, right? So it is a really important and standard question, you can see, right? So it is an application of depth first search. So number of island, we are given a 2D matrix and out of that we have to find the number of island, right? So let me just explain the question first. So let's say this is the question. 1 1 1 0 1 1 0 0 1 1. I'm just watching the matrix. 1 1 1 0, okay, right? 1 1 0 0 and 0 0 0 0 0, let's say, right? So suppose this is the matrix. Now what is island, what is not an island, and how we have to do this, right? So you have to in the particular matrix, what is an island? Island is surrounded by water, right? So here 1 determines the land and 0 determines the water, right? So we have to determine all the group of 1s that are being surrounded by 0, right? So in that way we can count that what are the number of islands that we are having in this particular matrix, right? So for that, what you have to do, suppose we initiated with this first, right? So if I initiated with this first 1, so what I will do, iske aas paas kitne 0, 1, ye 1 aa raha hai, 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 okay, ye 1 aa raha hai, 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 okay. So isme mujhe sare connected ones mil gaye, right? What you have to do, you have to find the connected components. It is also known as strongly connected components. We will learn about that in future videos. But what you have to do, we have to find the connected components in this. So that's how we are going to deal with this. It is a really standard question. It is a comparatively easy question, but really good to get started with, to get a good knowledge about depth first search, right? So before starting with the solution and explanation part, I would like to mention the Newton School and point your notice out to Newton School. So Newton School is a really amazing platform which helps you to build your career in tech specifically. It has a 6 months long curated course which helps you to become a full stack developer, right? So now let's head over to their website. So here we are. So here you can see that Newton School is having an amazing website. Here they are holding a lot of contests. They're having Launchpad. There's Hire From Us. It is connected to a lot and lot of companies. And the best thing about Newton School is that you have to pay Newton School after you got placed, right? So if you took their course and you learned it, then you applied to various companies which they help in, right? And after you got placed, then you have to pay Newton School the part of salary that you will be getting as their fee, right? So it is such an amazing opportunity. I request you guys to think about it. Link will be in the description. Also do check it out, right? So this was it for Newton School. Now getting back to our thing. So okay, again let me just write the matrix quickly. Okay, let's say let's take another matrix this time, right? So okay, let me take a 1 1 0 0 0 0 1 1 0 0 0 1 1 0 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
islands. So number of islands will be the group of ones that are together and that it is not connected to any other land, right? अगर कोई island होता है तो if it is connected to some other land, it will be included as a one island, right? If you are getting my point, island क्या होता है? चारों तरफ से पानी से surrounded, right? So you have to find the group of ones that are surrounded by 0000 everywhere, right? या तो border पे हो या zero से surrounded हो. That is the only case that we will be having an island, right? So suppose we started with this, the first 0000. तो अब मैं यहाँ जाऊँगा, इसके राइट में आइलैंड है तो ठीक है, इसको ले लिया. यहाँ आइलैंड है, यहाँ आइलैंड है, यहाँ आइलैंड है, यहाँ आइलैंड है, इसके अलावा कुछ नहीं है. सो यू कैन सी दैट द फर्स्ट ब्लॉक दैट आई पॉइंटेड आउट, इट इज़ नॉट सराउंडेड बाय एनी जीरो वंस अदरवाइज, राइट? इट इज़ ऑलवेज सराउंडेड बाय जीरो, आइदर इट इज़ अ बाउंड्री केस, राइट? सो दिस इज द आइलैंड नंबर वन. देन आई विल सी द हेयर, ओके, दिस इज़ द सेकंड आइलैंड, दिस इज द आइलैंड नंबर टू. इट इज़ रियली स्टैंडर्ड क्वेश्चन, इट इज़ आस्क इन वन ऑफ माई कंपनी राउंड एज वेल. सो वॉट यू हैव टू डू इन दिस, okay, so it is the application of depth first search, that is DFS. That was the first video of this particular graph series playlist that I made, right? So in that, what you have to do, you have to just do the DFS, and DFS will do everything for you, right? So first let me write the algorithm, then we'll move to the implementation and code part.
राइट. सो अगर मैं इनिशियलाइज करता हूँ राइट, सो यू वॉट यू हैव टू डू, फर्स्ट यू हैव टू मेक अ विजिटेड एरे. ओके सो इट इज़ अ 2D एरे, सो विजिटेड एरे भी मेरी 2D बनेगी. अब विजिटेड एरे बनाने में भी एक ट्रिक है, अगर मेरा 0 है वहाँ तो मैं कभी जा ही नहीं सकता राइट, तो वहाँ पे तो मुझे विजिटेड ट्रू ही कर देता हूँ राइट. यू कैन टेक एवरीथिंग, यू कैन टेक विजिटेड फॉल्स, विजिटेड ट्रू अकॉर्डिंग टू योर थिंग्स राइट. तो अब मैं क्या करता हूँ कि विजिटेड ट्रू, 0 पे मुझे जाना ही नहीं, मतलब मैं मान रखा हूँ कि मैं 0 पे गया हुआ हूँ है ना, क्योंकि अगर मेरा पहले से विजिटेड है तो मैं उस जगह नहीं जाता हूँ राइट. दिस इज़ द ओनली थिंग दैट वी लर्न इन DFS, क्योंकि मेरी चीज़ पहले से विजिटेड है तो मुझे उधर जाना ही नहीं है राइट. सो इन द विजिटेड एरे मैं क्या करूँगा, फॉल्स फॉल्स, जहाँ 1 है वहाँ फॉल्स, 0 है वहाँ ट्रू, जहाँ 0 है वहाँ ट्रू, जहाँ 1 है वहाँ फॉल्स, जहाँ 0 है वहाँ ट्रू, जहाँ 1 है वहाँ फॉल्स, जहाँ 0 है वहाँ ट्रू, जहाँ 1 है वहाँ फॉल्स, एंड जहाँ 0 है वहाँ ट्रू, जहाँ 1 है वहाँ फॉल्स राइट. सो दिस इज़ माई विजिटेड एरे. नाउ वॉट आई विल डू, फॉर आई इज इक्वल्स टू 0, आई लेस देन एन, आई प्लस प्लस, फॉर जे इज इक्वल्स टू 0, जे लेस देन एन, जे प्लस प्लस, कंसिडरिंग एन इज द एन स्क्वायर, एन क्रॉस एन डी पी साइज, इफ नॉट विजिटेड आई कॉमा जे, मतलब आई जे पे जो इंडेक्स है वो मेरा विजिटेड नहीं है राइट. इन दैट केस ओनली वॉट यू हैव टू डू, यू हैव टू गो विद द DFS राइट. DFS में अपने को रिटर्न कर देगा कि आपके कितने ग्रुप हैं. तो DFS में क्या करूँगा, एक तो एडजेसेंसी मुझे पास करनी पड़ेगी, एक विजिटेड पास करनी पड़ेगी, बस दो चीज़ें पास करने की ज़रूरत है. एंड एट द एंड हम काउंट प्लस प्लस कर देंगे राइट. तो ये तो मेरा हो गया मेन कॉलिंग फंक्शन, जहाँ से मैं कॉल करूँगा. अब DFS क्या है, DFS ये तो मेन गेम है राइट. सो इन द केस ऑफ DFS व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू डू नथिंग. तो void DFS वेक्टर ऑफ इंट एडजेसेंसी राइट, एंड अ विजिटेड एरे यू हैव टू पास, वी विल नेम द डेटा एरे, जब सूडो कोड लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे राइट. तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, सबसे पहले तो विजिटेड ऑफ आई ऑफ जे को ट्रू कर देना है 1, लेट्स से है ना. विजिटेड ऑफ आई ऑफ जे को ट्रू कर दिया तो मैंने मतलब मेरा क्या है कि वो जो पर्टिकुलर एलिमेंट है, नोड है, वहाँ पे मैं पहुँच चुका हूँ. बट उसमें जाने से पहले राइट, उसमें जाने से पहले फर्स्ट व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू गो थ्रू द चेक्स, यू हैव टू गो थ्रू द बेस केसेस. तो अगर मेरा आई लेस देन 0 है राइट, मतलब आई नेगेटिव है, हो ही नहीं सकता, और मेरा आई ग्रेटर देन इक्वल टू एन है, या मेरा जे लेस देन 0 है, या जे ग्रेटर देन इक्वल टू एन है, या मेरा एडजेसेंसी ऑफ, या जो मुझे मैट्रिक्स दे रखी है, आई जे इज इक्वल्स टू 0 है, तब तो मुझे जाना ही नहीं है, तब तो सिंपली रिटर्न राइट. इस केस में रिटर्न, वरना उसके अलावा मुझे यहाँ पे विजिटेड को ट्रू कर देना राइट. विजिटेड को ट्रू कर दिया और उसके बाद मुझे सारे में DFS कॉल करनी है. अब DFS कॉल में क्या कर सकता हूँ, इन द केस ऑफ ग्रिड क्या होता, या तो ऊपर वाला, नीचे वाला, या दाएँ वाला, या बाएँ वाला, अप डाउन, लेफ्ट राइट राइट. दिस विल बी द ओनली अपॉर्चुनिटी दैट विल बी हैविंग. तो ग्रिड आई कॉमा जे प्लस 1 DFS एडजेसेंसी ग्रिड वॉट एवर यू वॉन्ट एडजेसेंसी आई कॉमा जे माइनस 1 सिमिलरली आई प्लस 1 कॉमा जे एंड आई माइनस 1 कॉमा जे. सो दीज विल बी द 4 केसेज एंड आफ्टर द DFS वी विल बी हैविंग अ आंसर राइट. सो दिस इज इट फॉर दिस वीडियो एंड नाउ लेट्स मूव टू द कोड पार्ट. सो दिस इज नॉट दैट टफ क्वेश्चन, यू कैन डू इट ईजीली राइट. सो राइट, सो हेयर वी विल फाइंड द इंट नंबर ऑफ आइसलैंड एंड वॉट वी आर गिवन, वी आर गिवन वैक्टर ऑफ वैक्टर ऑफ इंट, लेट्स से नेम इट ग्रिड है ना, ग्रिड एंड ओके दैट्स इट, दैट्स वॉट वी वॉन्ट राइट. सो इंट एन इज इक्वल्स टू एंड कंसिडर इट इज गिवन दैट इट इज़ अ एन स्क्वायर मैट्रिक्स 2D राइट. तो और ओके एन क्रॉस एम मान लेते हैं अपन, लेट्स मेक इट जनरलाइज, ग्रिड डॉट साइज इंट एम इज इक्वल्स टू ग्रिड 0 डॉट साइज राइट. तो जे इक्वल्स टू 0
जे लेस देन एम जे प्लस प्लस है ना। तो अब उसके अलावा मैंने आपको क्या कहता कि एक विजिटेड एरे मुझे बनानी पड़ेगी, राइट। सो इंट विजिटेड एन क्रॉस एम की बनेगी वो, राइट। और यहाँ पे मैं क्या करना है, विजिटेड ऑफ एन विजिट ऑफ आई जे इज इक्वल्स टू ज़ीरो सबको है ना। तो अब ये अब मुझे यहाँ पे चेक करना है कि इफ़ मैंने विजिटेड एरे क्या बनाई थी, राइट, कि इफ़ ग्रिड ऑफ आई कॉमा जे इज इक्वल्स टू 1 है, राइट, 1 है, तब तो मुझे क्या करना है कि विजिटेड ऑफ आई कॉमा जे को फॉल्स कर देना है ना। उसके अलावा मुझे ट्रू करना है, तो विजिटेड ऑफ आई कॉमा जे को ट्रू कर दिया मैंने, सारे को ट्रू कर दिया। और उसमें ट्रू करने के बाद कंडीशन डाली कि अगर ग्रिड में वो 1 है, ग्रिड में वो पहले से 1 है, तो उसको फॉल्स कर दो, राइट। तो ये मैंने इनिशियलाइजेशन कर दिया विजिट का। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे DFS कॉल करनी है। तो वापस फॉर इंट आई इज इक्वल्स टू 0, आई लेस देन एन, आई प्लस प्लस, फॉर इंट आई इज इक्वल्स टू 0, जे इज इक्वल्स टू 0, जे लेस देन एम, जे प्लस प्लस, जे इज इक्वल्स टू 0, जे लेस देन एम, जे प्लस प्लस, राइट। अब मुझे क्या देखना है कि इफ विजिटेड ऑफ आई कॉमा जे इज इक्वल्स टू 0, राइट। अगर वो पहले से विजिटेड नहीं है, तब मुझे क्या करना है कि DFS कॉल कर देनी है। DFS कॉल क्या करनी है, ग्रिड DFS कॉल में मुझे पास क्या करना है, एक तो ग्रिड, एक विज, एक आई और एक जे, आई कॉमा जे, राइट। तो ये मुझे पास करना है, तो ये तो मेरा DFS, मुझे ये फंक्शन हो गया। अब मुझे DFS फंक्शन लिखना पड़ेगा, तो DFS फंक्शन इज़ नथिंग बट अ वॉइड फंक्शन, राइट, वेक्टर ऑफ इंट ग्रिड, राइट। अब इन द केस ऑफ विजिटेड एरे, तो विजिटेड एरे को हमें कैसे पास करना है, तो विजिटेड एरे विल बी इंट स्टार विज, राइट, एंड देन इंट आई कॉमा इंट जे, राइट। अब मुझे ये देखना है ना। अब यहाँ पे सबसे पहले बेस कैसे चेक करेंगे कि इफ़ आई इज़ लेस देन 0 और आई इज़ ग्रेटर देन इक्वल टू एन और जे इज़ लेस देन 0 और जे इज़ ग्रेटर देन इक्वल टू एम और ग्रिड ऑफ आई कॉमा जे इक्वल्स टू 0। अगर 0 है तो मुझे जाना ही नहीं ना, 1 पे जाना है, राइट। तब क्या कर देना है, क्या तब आपको कर देना है रिटर्न, राइट। तब उस केस में रिटर्न कर देना है, तब उस केस में अपने को क्या कर देना है रिटर्न। अदरवाइज व्हाट यू हैव टू डू, फर्स्ट यू हैव टू मेक विजिटेड ऑफ आई कॉमा जे को 1, उसको विजिटेड बना दिया। अब उसके बाद DFS कॉल करो चारों तरफ, राइट। तो DFS कॉल करा चारों तरफ, आई कॉमा जे प्लस 1, राइट। इसी को कॉपी पेस्ट करके चारों लिख देता हूँ, क्यों, क्योंकि एट द एंड वी आर हैविंग ओनली 4 ऑप्शंस, ऊपर नीचे दाएं बाएं, राइट। तो आई जे प्लस 1, आई जे माइनस 1, आई जे प्लस 1, जे माइनस 1, राइट। सो दिस इज इट। तो दिस वॉज द वीडियो, तो आई होप यू लाइक दिस हेल्पफुल। एंड क्वेश्चन इतना टफ नहीं है, आसान ही है क्वेश्चन। व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू जस्ट थिंक इट इन अ बेटर वे कि DFS कैसे अप्लाई हो सकती है, राइट। सो दिस वॉज इट फॉर दिस क्वेश्चन, आई होप यू फाइंड इट हेल्पफुल। एंड सो इफ यू लाइक दिस वीडियो, डू गिव अ थम्स अप, सब्सक्राइब टू दिस चैनल, एंड इफ यू इंटरेस्टेड इन न्यूटन स्कूल्स अमेजिंग अपॉर्चुनिटी, डू एनरोल इन इट। सो थैंक यू गाइज़।